हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रतीक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल टेक टॉक। हेलो फ्रेंड्स, आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं KDM T10 ईयरफोन का और साथ ही जानेंगे इसके बारे में। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं बॉक्स। KDM एक लोकल ब्रांड है। इसके कुछ प्रोडक्ट्स मार्केट में भी अवेलेबल है। आप ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं। मैंने इस ईयरफोन्स को लोकल मार्केट से लिया था। आपको ये 200-300 रुपये तक मिल जाएगा। मैंने इस ईयरफोन्स की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। आप वहां जाकर भी इसे चेक कर सकते हैं और ख़रीद सकते हैं। आप देख सकते हैं KDM T10 इस ईयरफोन्स का बॉक्स। यहाँ एक्स्ट्रा बास दिया है और साइड की तरफ प्रीमियम क्वालिटी ईयरफोन्स दिया है। और बॉक्स के पीछे की तरफ यहाँ से आप वाइट कलर के ईयरफोन्स देख सकते हैं और नीचे एर्गोनॉमिक डिज़ाइन लिखा है और नीचे कुछ डिटेल्स है। सबसे नीचे कंपनी रिलेटेड जानकारी भी है और इसके साइड में एक्स्ट्रा बास हाई रेजोल्यूशन साउंड लिखा है। तो अब अनबॉक्स करते हैं ईयरफोन्स को। पैकिंग तो बहुत अच्छी की है। इसे यहाँ से ऊपर से निकाल लेते हैं। तो यह आप देख सकते हैं हमारे वाइट कलर्स के ईयरफोन्स। और बॉक्स में देखते हैं और क्या क्या दिया है। इसमें सिर्फ एक पेपर मिलता है जो कि हमारे कोई काम का नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे आईफोन स्टाइल वाइट कलर के ईयरफोन्स। दिखने में काफ़ी अच्छे और प्रीमियम लुक है। और यहाँ माइक दिया है। ऊपर KDM की ब्रांडिंग है और वॉल्यूम की भी इसमें दिया है। इसकी वायर की लेंथ 120 सेंटीमीटर है। क्वालिटी की बात करें तो काफ़ी बढ़िया क्वालिटी है और आपको ये कम प्राइस में भी मिल जाता है। अभी बहुत सारे डिज़ाइन वाले ईयरफोन्स मार्केट में अवेलेबल है, पर जिन लोगों को कैप्सूल वाले ईयरफोन पसंद नहीं, उनके लिए ये बहुत अच्छा ऑप्शंस है। और इसमें यह जो वॉल्यूम अप डाउन वाला की दिया है वो भी अच्छी तरह से काम करता है। हमारे कान में भी ये बहुत अच्छी तरह से फिट हो जाता है। इसकी साउंड क्वालिटी भी बहुत अच्छी है और इसका बास भी बहुत अच्छा है। मैंने इससे पहले कॉस्टली ब्रांडेड कंपनीज वाले ईयरफोन्स भी यूज किए थे। उनका साउंड और KDM T10 ईयरफोन्स का साउंड लगभग सेम लग रहा है। अगर आप वायर वाले ईयरफोन्स लेने की सोच रहे हैं तो यह एक बहुत अच्छा ऑप्शंस है और प्राइस भी कम है। मैंने इस ईयरफोन्स की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। आप वहां जाकर भी इसे चेक कर सकते हैं और ख़रीद सकते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने जाना KDM T10 इस ईयरफोन्स के बारे में। अगर आपको इस वीडियो रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट करें। तो दोस्तों, कैसा लगा आपका मेरा वीडियो? अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ गया है तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करें। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट में जाकर आप मुझे मैसेज भी कर सकते हैं।